Yes, dear student, after electric bulb, today we discuss LED or CFL. Nowadays, LED based lamps are also being increasingly used as light source. LED means electric emitting diode. They are preferred over bulb as LED lamp have a long life and consume very little power. इसमें क्या है, इसका long life है और ये consume करता है बहुत ही कम power. The only problem is that their cost is high. However, their long life and low power consumption are a great advantage. They are also very eco-friendly. Environmentalists now want governments to take a step that would help people to switch over to a use of LED lamp. This is now being done on a large scale. Then CFL. CFL means compact fluorescent lamp for lighting up purposes. They can give the same light as the electric bulb by consuming much less power. अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसका भी कंज्यूम, इसका जो पावर है वो बहुत ही लेस कंज्यूम करता है. दे ऑल्सो हैव ए लॉन्ग लाइफ. However, a safe disposal of damaged or burnt out CFL is quite a challenge. Their initial cost at present is also on the higher side. Price LED और CFL दोनों का क्या है, ज़्यादा है. और ये in comparison of LED, CFL is not so eco-friendly. They are now being increasingly replaced by LED based lamp. Then electric current. When there is flow of electricity through a wire or device or an appliance, we say that an electric current is flowing. The electric cell or battery that can make current flow through a device can be compared to a pump that may be used to pump water through pipes. अब ये जो electricity है ये कैसे current जो है वो flow कैसे करता है. When we connect a device to a cell, the direction of current flow is taken from positive terminal to negative terminal via connecting electric wire and device connected to the cell. Activity 4 को हम लोग छोड़ देंगे. ये activity को हम लोग बाद में देखेंगे. Then electric circuit. It is easy to realize that we can get a continuous flow of electric current only if the current is flowing through a complete and closed path of conductor. Electric flow जो होगा वो electric current का जो flow होगा वो closed path में होगा. Such a complete path is called electric circuit. When electric current start flowing, that is called electric circuit. We need a minimum of 3 parts of element even in the simplest of electric. A source of electricity, a path for flow of electric current, any connecting wire, and a switch or device that can start or stop the flow of current as
एंड व्हेन रिक्वायर्ड। वी ऑफ कोर्स आल्सो नीड टू हैव अ डिवाइस थ्रू व्हिच द इलेक्ट्रिक करंट इज बीइंग मेड ऑफ फ्लो। लुक नाउ लुक केयरफुली एज द फॉलोइंग अरेंजमेंट। अब तुम इसको देखो, तो पहला तुम ए में क्या देख रहे हो कि देयर इज नो सेल। नाउ लुक केयरफुली एट द फॉलोइंग अरेंजमेंट। इन विच ऑफ द एबव अरेंजमेंट डू यू थिंक द बल्ब विल ग्लो। तो फर्स्ट हम क्या देखें कि उसमें बैटरी नहीं है। सेकंड हम लोग देख रहे हैं कि बैटरी है एंड द टू टर्मिनल्स आर अटैच विद द बल्ब। बल्ब से भी कनेक्टेड है एक बल्ब। और सी में हम लोग देख रहे हैं कि वायर जो है वो टूटा हुआ है। तो करंट फ्लो कहाँ होगा? नंबर बी, बी में करंट जुटा हुआ है। देन नंबर डी, डी में देखो क्या है, पॉजिटिव टर्मिनल अटैच विद द या टच विद द बल्ब एंड अदर इज बल्ब टर्मिनल। यहाँ पे तो ये भी क्या होगा, जलेगा। नेक्स्ट फर्स्ट जो है वो जुड़ा हुआ है किससे? बल्ब के बॉडी से यानी शीशा ग्लास से, और दूसरा टर्मिनल से, बल्ब के टर्मिनल, तो ये भी नहीं जलेगा। एंड लास्ट एफ क्या देख रहे हैं हम लोग, इसका वायर जो है वो बीच से टूटा हुआ है तो करंट फ्लो नहीं होगा। इट मींस बी एंड डी, द फिगर बी एंड डी करंट फ्लो क्या होगा, होगा और हमारा बल्ब ग्लो जलेगा। देन हम लोग इलेक्ट्रिक स्विच क्या है, अभी हम लोग इसके पहले देखे थे, इलेक्ट्रिक स्विच और ए डिवाइस दैट कैन स्टार्ट और स्टॉप द फ्लो ऑफ करंट। तुम्हारे घर में ये देखो स्विच है, तो एक स्विच जहाँ पे है तुम उसको या तो जलाते हो या उसको अप और ऑफ और ऑन करते हो, तो वो क्या हुआ, इलेक्ट्रिक स्विच। द इलेक्ट्रिक स्विच इज एन इम्पॉर्टेंट एंड एसेंशियल पार्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक सर्किट। इट हेल्प्स टू स्टार्ट एंड स्टॉप द फ्लो ऑफ करंट एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड, जब उनको ज़रूरत है तो उसको ऑन किए, जब ज़रूरत नहीं है तो उसको ऑफ किए। तो ये स्विच क्या है, इलेक्ट्रिक स्विच ए डिवाइस दैट कैन स्टार्ट और स्टॉप द फ्लो ऑफ करंट। जब हमको ज़रूरत हुआ वो बंद कर दिए, जब हुआ उसको हम लोग ऑन कर दिए। तो ऑन और ऑफ, इससे इलेक्ट्रिक स्विचेज कम इन मैनी डिफरेंट साइज। अब इसका डिफरेंट साइज है, इट इज डिपेंड अपॉन आइदर इंस्ट्रूमेंट और अदर। जैसे मान लो कैलकुलेटर, द बटन टाइप, उसमें कैलकुलेटर, रिमोट, कंप्यूटर कीबोर्ड। तो ऑल द अप्लायंस इन विच इलेक्ट्रिक करंट इज यूज्ड, ऑलवेज ए डिवाइस इलेक्ट्रिक स्विच इज एसेंशियल। इट इज डिफरेंट शेप एंड साइज, इट इज डिपेंड अपॉन द आवर नीड। नेक्स्ट डे हम लोग स्टार्ट करेंगे यूज ऑफ सिंबल ऑफ इलेक्ट्रिक करंट एंड कंडक्टर एंड इंसुलेटर। मे बी कल मैं इसको भेज दूंगा, ठीक है, चलो।